क्या आपके बच्चों के लिए कफ सिरप हानिकारक है? समझते हैं कफ सिरप का इतिहास। सोचिए आपको खांसी है और डॉक्टर आपको दवाई में एक ड्रग लिख कर दे दे। अभी सुनने में पागलपन लगता है, लेकिन ये कभी बिल्कुल नॉर्मल इलाज हुआ करता था। सदियों तक खांसी की दवाओं में शहद, जड़ी बूटियां और अल्कोहल आधारित टिंचर तो थे ही, लेकिन साथ में कुछ और ज्यादा ताकतवर चीजें भी मिलाई जाती थीं। फिर आया इंडस्ट्रियलाइजेशन। खांसी की दवाएं बड़े पैमाने पर बनने लगीं और इन दवाओं में ओपियोइड्स एक आम सामग्री बन गया, क्योंकि ओपियोइड्स खांसी दबा देता है। और हीरोइन को एक समय मॉडर्न, सेफ और मिरेकल ड्रग की तरह बेचा जाता था, यहाँ तक कि बच्चों के लिए भी। उस समय इसे नॉन एडिक्टिव बताया जाता था, लेकिन इन दवाइयों की वजह से बड़ी मात्रा में लत, नुकसान और तबाही फैल गई। इसके बाद कड़े नियम आए, लेकिन दशकों की देरी के बाद आज भी खांसी की दवा हमेशा बेहद सुरक्षित नहीं होती। कुछ कोडीन आधारित खांसी की सिरप का आज भी रिक्रिएशनल ड्रग की तरह गलत इस्तेमाल किया जाता है।